पंजाब दे 10 लाख लोगों ने ठगी मारी ते पूरे देश दे विच 5 करोड़ लोगों नू ठग लिया ते 60,000 करोड़ दा कहिंदे मामला है। इहनू एक निर्मल सिंह भंगू ही जी अमृतसर दे बॉर्डर एरिया दे पिंड आ उत्थों दे रहण वाले दोधी साहब ही दुध पांदे हुंदे ही उन्हां वेख्या वी दुध नाल दे बंदा मुंडा नहीं कोई वड्डा कम करीए उन्हां को बंदे नाल लाए ला के एक ग्रुप बना लिया फनास्ते दा जी लोगों नू कहता वी पैसे जमा कराओ ते 3-3 साल जे जां 4 साल तुहाडे पैसे डबल कर देंगे। ਹੁਣ ਵੇਖੋ ਵੀ ਜਦੋਂ ਪੈਸੇ ਲੈਣ ਦੀ ਵਾਰੀ ਆਈ 18 ਸਾਲਾਂ ਬਾਅਦ ਤੇ ਲੋਕੀ ਇਹ ਭੱਜ ਗਏ। ਇਹਦੇ ਪਟਵਾਰੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਇੱਕ ਨੇਪਾਲੀ ਮਹਿਲਾ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਲਾ ਕੇ ਉਹਦੇ ਨਾਂ ਤੇ ਕੋਈ ਪੈਸੇ ਪੂਸੇ ਲੈ ਲੈਣੇ ਤੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਘੁਟਾਲਾ ਕਹਿੰਦੇ 100 ਕਰੋੜ ਦਾ ਘੁਟਾਲਾ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਹੋ ਚੁੱਕਿਆ। ਉਹ ਹੋਇਆ ਇਦਾਂ ਵੀ ਇੱਕ ਨੇਪਾਲੀ ਮਹਿਲਾ ਹੀ ਸਰਕਾਰੀ ਜ਼ਮੀਨ ਉਹਦੇ ਨਾਂ ਤੇ ਵਿਖਾ ਕੇ 1 ਕਰੋੜ ਤੇ 6 ਲੱਖ ਰੁਪਏ ਦਾ ਮੁਆਵਜ਼ਾ ਵੀ ਲੈ ਲਿਆ ਗਿਆ। ਵਿਕਰਮ ਸਿੰਘ ਮਜੀਠੀਆ ਅਕਾਲੀ ਆਗੂ ਨੇ ਇੱਕ ਆਪਣੇ ਮਿਨਿਸਟਰ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਜਿਹੜੀ ਮਾਮਲੇ ਦੀ ਜਾਂਚ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਉਹਨ ਸਿੱਟ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮੁਖੀ ਉਹ ਬਦਲਤਾ ਗਿਆ। ਪੁਆਦੇ ਕੋਲ ਤੇ ਡਰਗ ਦੀਆਂ ਰਿਪੋਰਟਾਂ ਵੀ ਖੁੱਲ ਗਈਆਂ ਜੀ। ਕੋਰਟ ਜਿਹੜੀਆਂ 3 ਰਿਪੋਰਟਾਂ ਪਈਆਂ ਸੀ ਮਜੀਠੀਏ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਕੀ ਨਿਕਲਿਆ? ਮਜੀਠੀਏ ਨੂੰ ਕੋਰਟ 'ਚ ਵੀ ਗਿਆ ਕੰਮ ਤੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਆਇਆ ਸਾਹਮਣੇ? ਜੀਰਾ ਮੈਲਬਰੋਸ ਫੈਕਟਰੀ ਦਾ ਬੜਾ ਰੌਲਾ ਪਿਆ ਸੀਗਾ। ਦੇਖੋ ਹਾਈ ਕੋਰਟ ਤੱਕ ਗਿਆ, ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ 20 ਕਰੋੜ ਰੁਪਏ ਦਾ ਜੁਰਮਾਨਾ ਵੀ ਭਰਨਾ ਪੈ ਗਿਆ ਸੀ। ਸੈਂਟਰ ਪੋਲਿਊਸ਼ਨ ਕੰਟਰੋਲ ਬੋਰਡ ਨੇ ਪੰਜਾਬ ਪੋਲਿਊਸ਼ਨ ਕੰਟਰੋਲ ਬੋਰਡ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਵਾਤਾਵਰਨ ਦੂਸ਼ਿਤ ਕਰਨ ਦੀ ਹੈ ਫੈਕਟਰੀ ਇਹ ਤੇ ਜੁਰਮਾਨਾ ਲਾਓ। ਬ੍ਰਿਜ ਭੂਸ਼ਣ ਸ਼ਰਨ ਸਿੰਘ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਰੈਸਲਿੰਗ ਫੈਡਰੇਸ਼ਨ ਆਫ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ 6 ਵਾਰ ਦੇ MP ਸਾਹਿਬ ਪਿਛਲੇ 28-29 ਦਿਨਾਂ ਤੋਂ ਭਲਵਾਨ ਜੰਤਰ ਮੰਤਰ ਦੇ ਧਰਨੇ ਤੇ ਬੈਠੇ, ਕੋਈ ਸੁਣਾਈ ਨਹੀਂ। ਉਹ ਆਂਦੇ ਵੀ ਮੈਂ ਨਾਰਕੋ ਟੈਸਟ ਕਰਾਉਣ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਹਾਂ, ਪਹਿਲਾਂ ਜਿਹੜੇ ਭਲਵਾਨ ਬੈਠੇ ਵਿਨੇਸ਼ ਫੋਗਾਟ ਤੇ ਬਿਜੰਗ ਪੂਣੀ ਦਾ ਕਰਾਓ। नमस्कार, मैं हां दीपक भंडारी, तुसी देख रहे हो D4 न्यूज़। साडे विशेष प्रोग्राम खरियां खरियां च तुहाडा स्वागत है। ਪਰਲ ਘੁਟਾਲਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਤੇ 60,000 ਕਰੋੜ ਰੁਪਏ ਦਾ ਘੁਟਾਲਾ ਹੈ, ਕਈ ਲੋਕਾਂ ਨਾਲ ਠੱਗੀ ਵੱਜਦੀ ਹੈ। ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ 10 ਲੱਖ ਲੋਕਾਂ ਨਾਲ ਠੱਗੀ ਵੱਜ ਗਈ, ਕਰੋੜਾਂ ਰੁਪਏ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਬਰਬਾਦ ਹੋ ਗਏ ਤੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਪੈਸਾ ਖਾਦਾ ਉਹਨਾਂ ਕੋ ਵਸੂਲੀ ਹਜੇ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਹੋ ਪਾਈ। ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਾਂਚ ਵਿਜੀਲੈਂਸ ਨੂੰ ਦੇ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਾਂਗੇ ਕਿ ਇਹ ਪੂਰਾ ਘੁਟਾਲਾ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੈ ਤੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹ ਘੁਟਾਲਾ ਇੱਕ ਪਿੰਡ 'ਚ ਉੱਠੇ ਬੰਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਦੁੱਧ ਦਾ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਸੀ, ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਕੀਮ ਬਣਾਈ ਤੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਠੱਗਿਆ। ਭਾਰਤਮਾਲਾ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਦੇ ਤਹਿਤ ਕਈ ਥਾਵਾਂ 'ਤੇ ਜ਼ਮੀਨ ਅਕਵਾਇਰ ਕਰਨ ਦਾ ਕੰਮ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ ਤੇ ਕਈ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਕਿਤੇ ਗੜਬੜੀਆਂ ਵੀ ਮਿਲਦੀਆਂ। ਕਈ ਥਾਵਾਂ ਤੋਂ ਕਿਸਾਨ ਵੀ ਵਿਰੋਧ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ। ਕੁਝ ਦਿਨ ਪਹਿਲਾਂ ਇੱਕ ਵੀਡੀਓ ਵਾਇਰਲ ਹੋਈ ਸੀ ਜਿੱਥੇ ਇੱਕ ਮਹਿਲਾ ਕਿਸਾਨ ਨੂੰ ਇੱਕ ਪੁਲਿਸ ਵਾਲੇ ਵੱਲੋਂ ਥੱਪੜ ਮਾਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਸੀ। ਹੁਣ ਇੱਕ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹ ਘੁਟਾਲਾ ਹੋਇਆ, ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪਟਵਾਰੀ ਵੀ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮਿਲੇ ਹੋਏ ਨੇ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਸਾਰੀ ਗੱਲਬਾਤ ਦੱਸਾਂਗੇ। ਅਕਾਲੀ ਨੇਤਾ ਸਾਬਕਾ ਕੈਬਨਿਟ ਮਿਨਿਸਟਰ ਵਿਕਰਮ ਸਿੰਘ ਮਜੀਠੀਆ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਨਸ਼ਾ ਤਸਕਰੀ ਦੀ ਜਾਂਚ ਕਰਨ ਵਾਲੀ SID ਦੇ ਟੀਮ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਪ੍ਰਮੁੱਖ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਦਲਤਾ ਗਿਆ। ਕੀ ਇਹਦੇ 'ਤੇ ਸਿਆਸਤ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ? ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਤੇ ਵਾਰ ਵਾਰ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਕਿ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਸਿਆਸਤ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਇਹਦੇ ਉੱਪਰ। ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਵੀ ਆਰੋਪ ਲਗਾਇਆ ਸੀ ਵਿਕਰਮ ਸਿੰਘ ਮਜੀਠੀਆ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਤੇ ਜਦੋਂ ਮਾਨਹਾਨੀ ਦਾ ਮੁਕੱਦਮਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਅਰਵਿੰਦ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਤੇ 7 ਪੇਜਾਂ ਦੀ ਮਾਫੀ ਮੰਗ ਲਈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਸੰਜੇ ਸਿੰਘ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹਜੇ ਵੀ ਮਾਨਹਾਨੀ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਮੁਕੱਦਮਾ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਸੈਂਟਰ ਪੋਲਿਊਸ਼ਨ ਕੰਟਰੋਲ ਬੋਰਡ ਨੇ ਇੱਕ ਰਿਪੋਰਟ ਦੇ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਯਾਦ ਹੋਣਾ ਹੈ। ਮੈਲਬਰੋਸ ਜੀਰਾ ਫੈਕਟਰੀ ਮਾਲਕਾਂ ਵੱਲੋਂ ਆਖਿਆ ਗਿਆ ਸੀ ਕਿ ਸਾਡੀ ਫੈਕਟਰੀ ਦਾ ਪਾਣੀ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਆ, ਕੋਈ ਗਲਤ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਪਰ ਲੋਕ ਕਹਿੰਦੇ ਸਨ ਸਾਡੇ ਪਸ਼ੂ ਮਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਅਸੀਂ ਬਿਮਾਰ ਹੋ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਸਾਨੂੰ ਕਈ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਹੋ ਰਹੀਆਂ। ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਹਮੇਸ਼ਾ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਾਡੇ ਐਕਸਪਰਟ ਰਾਕੇਸ਼ ਸ਼ਰਮਾ। ਸ਼ਮੇ ਨਮਸਕਾਰ। ਨਮਸਕਾਰ ਬਨਰੀ ਸਾਹਿਬ। ਸ਼ਮਾ ਜੀ, ਦੇਖੋ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਭੋਲੇ ਭਾਲੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਫਸਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਵੀ ਤੁਹਾਡੀ ਰਕਮ ਦੂਣੀ ਕਰਤੀ ਜਾਏਗੀ, ਮੈਨੂੰ 10,000 ਦੇ ਤੈਨੂੰ 3,000 ਰੁਪਇਆ ਮਹੀਨਾ ਤਨਖਾਹ ਮਿਲੇਗੀ, ਫਿਰ ਤੂੰ ਅੱਗੋਂ ਬੰਦੇ ਲਿਆ, ਨੈਟਵਰਕ ਬਣਾ। ਵੀ ਪੂਰੇ ਦੇਸ਼ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਪੰਜਾਬ ਦੇ 10 ਲੱਖ ਲੋਕਾਂ ਨਾਲ ਠੱਗੀ ਮਾਰੀ ਤੇ ਪੂਰੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ 5 ਕਰੋੜ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਠੱਗ ਲਿਆ ਤੇ 60,000 ਕਰੋੜ ਦਾ ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਮਾਮਲਾ ਹੈ ਤੇ ਹੁਣ ਇਹ ਕਿੱਥੇ ਪਹੁੰਚਿਆ ਹੈ ਇਹਦੀ ਵੀ ਜਾਂਚ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁਣ ਵਿਜੀਲੈਂਸ ਕਰੇਗੀ। ਦੇਖੋ ਹਰ ਮਾਮਲਾ ਹੁਣ ਵਿਜੀਲੈਂਸ ਕੋਲ ਜਾਈ ਜਾਣ ਡਿਆ ਜੀ। ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਆ ਪਰਲ ਗਰੁੱਪ, ਇਹਨੂੰ ਇੱਕ ਨਿਰਮਲ ਸਿੰਘ ਭੰਗੂ ਸੀ ਜੀ, ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਦੇ ਬਾਰਡਰ ਏਰੀਏ ਦੇ ਪਿੰਡ ਆ ਉੱਥੋਂ ਦੇ ਰਹਿਣ ਵਾਲੇ ਦੋਧੀ ਸਾਹਿਬ ਸੀ, ਦੁੱਧ ਪਾਉਂਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ। ਉਹਨਾਂ ਵੇਖਿਆ ਵੀ ਦੁੱਧ ਨਾਲ ਦੇ ਬੰਦਾ ਬੁੰਦਾ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਵੱਡਾ ਕੰਮ ਕਰੀਏ ਜੀ, ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਫਾਈਨਾਂਸ ਕੰਪਨੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਲਈ ਜੀ। ਕੁਛ ਬੰਦੇ ਨਾਰ ਲਾਏ, ਲਾ ਕੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਵੀ ਪੈਸੇ ਦਿਓ ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਪੈਸੇ 3 ਸਾਲਾਂ 'ਚ ਜਾਂ 4 ਸਾਲਾਂ ਡਬਲ ਕਰ ਦਿਆਂਗੇ। ਲੋਕ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਆ ਗਏ, ਨਵੇਂ ਨਵੇਂ ਪੈਸੇ ਦੇਣੇ ਵੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਤੇ, ਇਹਨਾਂ ਏਜੰਟ ਰੱਖ ਲਏ
ਉਹ ਅੱਗੇ ਗਾਹਕ ਦੇ ਗਾਹਕ ਲਿਆਉਣ ਲੱਗ ਪਏ ਏਜੰਟਾਂ ਨੂੰ ਕਿ 10% 20% ਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਦਲਾਲੀ ਸਿਸਟਮ। ਨਿਰਕੇ ਜੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਵੀ ਤੂੰ 50-10 ਹਜ਼ਾਰ ਲਾ ਤੈਨੂੰ 3 ਹਜ਼ਾਰ ਤਨਖਾਹ ਮਿਲੂਗੀ, ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਵੀ ਸਿਸਟਮ ਚੱਲਿਆ ਜਾਂ ਸਾਡੇ ਪੈਸੇ ਜ਼ਮੀਨਾਂ 'ਚ ਹੀ ਲਾਉਂਦੇ ਰਹੇ? ਨਹੀਂ, ਜ਼ਮੀਨਾਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪੈਸੇ ਲਾਉਂਦੇ ਰਹੇ ਆ, ਉਹ ਪ੍ਰਭਾਤ ਫਾਈਨਾਂਸ ਵਾਲੇ ਜਿਹੜੇ ਤਨਖਾਹਾਂ ਦਿੰਦੇ ਸੀ ਜੀ, ਇਹ ਪਰਲ ਗਰੁੱਪ ਹੀ ਇਹ ਜ਼ਮੀਨਾਂ ਖਰੀਦਦੇ ਸੀ। ਇੱਦਾਂ ਇਹਨਾਂ ਕਰਕੇ ਲੋਕਾਂ 'ਚ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਭਾ ਲਿਆ ਅਤੇ ਵੇਖੋ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਦੇ 5 ਕਰੋੜ ਜਿਹੜੇ ਇਨਵੈਸਟਰ ਹੋ ਗਏ, 5 ਕਰੋੜ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ 5 ਕਰੋੜ ਇਨਵੈਸਟਰ ਹੋ ਗਏ, ਵੀ ਕਿੰਨਾ ਪ੍ਰਭਾਵ ਵੱਜ ਗਿਆ ਦੁੱਧੀ ਸਾਹਿਬ ਦਾ। ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਕਬੱਡੀ ਟੂਰਨਾਮੈਂਟ ਸੀ ਲੁਧਿਆਣੇ ਹੁੰਦੇ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਸਪੋਂਸਰ ਇਹ ਕਰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ, ਦੁੱਧ ਵੇਚਦਾ। ਹਾਂ, ਸੁਖਬੀਰ ਬਾਦਲ ਜੀ ਕਰਾਉਂਦੇ ਰਹੇ ਕਬੱਡੀ ਟੂਰਨਾਮੈਂਟ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਾਰਾ ਸਪੋਂਸਰ ਹੀ ਕਰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਕਬੱਡੀ ਟੂਰਨਾਮੈਂਟ। ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਠੱਗੀ ਮਾਰੀ ਤੇ ਫਿਰ ਕੀ ਹੈ, ਬੜੇ ਬੜੇ ਵੱਡੇ ਬੰਦਿਆਂ ਨਾਲ ਲਿੰਕ ਬਣ ਗਏ, ਹਰ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਕਹਿੰਦਾ ਪੈਸੇ ਦੇ ਦੇਵਾਂ ਯਾਰ, ਤੇ ਮੇਰੇ ਤਾਂ ਪੈਸੇ ਡਬਲ ਹੋਏ ਨਹੀਂ। ਉਹ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਪੈਸੇ ਜਿਹੜੇ ਡਬਲ ਹੋਏ ਉਹ ਵੀ ਵਿੱਚ ਹੋਰ ਪੈਸੇ ਪਾ ਕੇ ਲਾਤੇ ਜੀ। ਹੁਣ ਵੇਖੋ ਵੀ ਜਦੋਂ ਪੈਸੇ ਲੈਣ ਦੀ ਵਾਰੀ ਆਈ 18 ਸਾਲਾਂ ਬਾਅਦ, ਤਾਂ ਲੋਕ ਇਹ ਭੱਜ ਗਏ, ਇਹਨਾਂ ਪੂਰਾ ਲੈ ਗਏ। ਲੋਕਾਂ ਨੇ 1.5 ਕਰੋੜ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਰਿਫੰਡ ਦੇ ਕਲੇਮ ਪਾਏ ਜੀ। ਮਾਮਲਾ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਪਹੁੰਚ ਗਿਆ, ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਨੇ ਇੱਕ ਲੋਢਾ ਕਮੇਟੀ ਜਸਟਿਸ ਜੀ ਜੀ ਲੋਢਾ ਕਮੇਟੀ ਬਣਾਤੀ ਇੱਕ RN ਲੋਢਾ ਦੇ ਅਗਵਾਈ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੀ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਾਂਚ ਕੀਤੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਕੁਛ ਪ੍ਰੋਪਰਟੀਆਂ ਹੀ ਉਹ ਵੀ ਸੀਜ਼ ਕਰ ਲਈਆਂ, ਜ਼ਬਤ ਕਰਕੇ ਅਤੇ 878 ਕਰੋੜ ਰੁਪਈਏ ਰਿਕਵਰ ਵੀ ਕਰ ਲਏ। 117 ਬੰਦੇ ਹੁਣ ਤੱਕ ਇਹ 'ਚ ਅਰੈਸਟ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਆ, ਕੋਈ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੰਪਨੀ ਦੇ ਮਾਲਕ ਅਧਿਕਾਰੀ 11 ਅਧਿਕਾਰੀ ਮਾਲਕ ਵੀ ਹੋਏ। ਇਹ ਕੀ ਕਰਦੇ ਜਦੋਂ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਜਿੱਦਾਂ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਕੋਈ ਭ੍ਰਿਸ਼ਟ ਬੰਦਾ ਫੜਿਆ ਜਾਂਦਾ ਉਹ ਨਾਲ ਹੀ ਹਸਪਤਾਲਾਂ 'ਚ ਦਾਖਲ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਜੀ, ਉਹ ਸਾਲਾਂ ਦੇ ਸਾਲ ਹਸਪਤਾਲ 'ਚ ਕੱਢ ਗਏ ਜੇਲ੍ਹ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਪੈਸੇ ਦੇ ਜੋਰ ਦੇ ਉੱਤੇ। ਇਹ ਜੀ, ਇਹ ਵੀ ਵਿਜੀਲੈਂਸ ਨੂੰ ਜਾਂਚ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਵੀ ਇਹ ਬੰਦਾ ਜਦੋਂ ਫੜਿਆ ਗਿਆ, ਦੇਖੋ ਇਹਦੀ ਜਾਂਚ CBI ਨੇ ਵੀ ਕੀਤੀ, ਹੁਣ ਵਿਜੀਲੈਂਸ ਕੋਲੋਂ ਟ੍ਰਾਂਸਫਰ ਕਰਤਾ ਮਾਨ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਇਹ ਮਾਮਲਾ, ਅਤੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹ ਹਸਪਤਾਲਾਂ 'ਚ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰੱਖਿਆ ਗਏ ਨੇ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਦੀ ਕੋਈ ਬਿਮਾਰੀ ਹੋਈ? ਕੋਈ ਬਿਮਾਰੀ ਨਹੀਂ, ਬਿਮਾਰੀ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੁੰਦੀ, ਉਦੋਂ ਹੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਬਿਮਾਰ ਤਾਂ ਹੁੰਦੇ ਨਹੀਂ, ਉੱਥੇ VIP ਸਹੂਲਤਾਂ ਲੈਂਦੇ ਪੈਸੇ ਦੇ ਜੋਰ ਦੇ ਉੱਤੇ। ਹੁਣ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਫਿਰੋਜ਼ਪੁਰ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਬਿਊਰੋ ਆਫ ਇਨਵੈਸਟੀਗੇਸ਼ਨ ਨੇ 2020 ਦੇ ਵਿੱਚ FIA ਨੰਬਰ 79 ਅਤੇ ਸਟੇਟ ਕ੍ਰਾਈਮ ਥਾਣਾ SAS ਨਗਰ FIA ਨੰਬਰ 1 ਹੋਈ ਸੀ ਦਰਜ ਹੋਈ ਸੀ। ਹੁਣ ਆ ਦੋ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਟ੍ਰਾਂਸਫਰ, ਦੋਨਾਂ FIA ਨਾਲ ਟ੍ਰਾਂਸਫਰ ਵਿਜੀਲੈਂਸ ਨੂੰ ਕਰਤੀਆਂ ਗਈਆਂ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ, ਵੀ ਵਿਜੀਲੈਂਸ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਜਾਂਚ ਕਰੂਗੀ। ਅਤੇ ਵਿਜੀਲੈਂਸ ਕੋਲ ਤਾਂ ਅੱਗੇ ਬੜਾ ਸਟਾਫ ਘੱਟ ਆ, ਵਿਜੀਲੈਂਸ ਸਟਾਫ ਹੀ ਦੇ ਦਿਓ। ਸਰਕਾਰ ਕਹਿੰਦੀ ਆ, ਸਵਾਲ ਇਹ ਵੀ ਹੈ, ਦੇਖੋ ਨਾ ਜੀ, 10 ਲੱਖ ਲੋਕ, ਮਤਲਬ ਮੈਂ ਹਿਸਾਬ ਲਾ ਰਿਹਾ ਵੀ ਕਿੰਨੇ ਪਿੰਡ ਆ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ, 13,000 ਪਿੰਡ ਆ ਕਰੀਬ ਕਰੀਬ, ਅਤੇ ਹਰ ਪਿੰਡ 'ਚੋਂ ਬਹੁਤਾ ਨਹੀਂ ਤਾਂ 80-90 ਬੰਦੇ ਜੇ ਕਰ ਲਈਏ ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਠੱਗੇ ਆ। ਅਤੇ ਰਕੇਸ਼ ਜੀ, ਉਹ ਬੰਦੇ ਤਾਂ ਗੱਲ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਵਿਚਾਰੇ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲੋਂ ਪੈਸੇ ਮਿਲਣ ਦੀ ਆਸ 'ਚ ਰੱਬ ਨੂੰ ਪਿਆਰੇ ਹੋ ਗਏ। ਕਈ ਪਿਆਰੇ ਹੋ ਗਏ ਆ, ਕਈ ਤਾਂ ਇੱਥੇ ਸੋਚਦੇ ਆ, ਸਾਡੇ ਸਿਵਲ ਹਸਪਤਾਲ ਵਿੱਚ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਉਹ ਆਉਂਦੇ, ਚੱਲ ਅੱਧੇ ਮਿਲ ਜਾਣੇ ਯਾਰ ਮੈਨੂੰ ਕਿਸੇ ਤਰੀਕੇ, ਲੋਕ ਇੱਥੋਂ ਤੱਕ ਆ ਗਏ ਵੀ ਅੱਧੇ ਮਿਲ ਜਾਣ, ਤੀਜੇ ਹਿੱਸੇ ਹੀ ਮਿਲ ਜੇ, ਭਾਈ ਦੇ ਚੋਰ ਦੇ ਆਉਂਦੇ ਲੰਗੋਟੀ ਸਹੀ। ਮਤਲਬ ਦੇਖੋ ਇਹਦੇ 'ਤੇ ਸਰਕਾਰਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਕਰਨਾ, ਕਿਉਂ ਇਹ ਜਦੋਂ ਵੀ ਇਹ ਸਕੀਮਾਂ ਚੱਲਦੀਆਂ, ਇਹ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਨੱਕ ਥੱਲੇ ਹੁੰਦਾ, ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ ਸਭ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਜਾਂ ਉੱਥੋਂ ਦੀ ਲੋਕਲ ਪੁਲਿਸ ਨੂੰ ਇਹ ਕੀ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਉਦੋਂ ਹੀ ਨੱਥ ਪਾ ਲੈਣੀ ਚਾਹੀਦੀ। ਫਿਰ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਇਹ ਆ ਜਾਂਦਾ, ਲੋਕ ਇਹ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਵੀ ਲੋਕ ਲਾਲਚ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਅਤੇ ਲਾਲਚੀ ਕੌਣ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਲੀਡਰ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਅਫਸਰ ਤੱਕ ਸਭ ਲਾਲਚੀ ਨੇ ਇਸਦੇ ਵਿੱਚ, ਹਰ ਬੰਦਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਮੇਰਾ ਫਾਇਦਾ ਹੋਵੇ, ਅਤੇ ਪਰ ਸਰਕਾਰਾਂ ਦਾ ਕੰਮ ਹੈ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਠੱਗਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸਖਤ ਕਾਰਵਾਈ ਕਰੇ। ਹੁਣ 60,000 ਕਰੋੜ ਰੁਪਇਆ ਦੇ ਕੋਲ ਭਰਪਾਈ ਕਿੱਥੋਂ ਨਹੀਂ, 60,000 ਦੇਖੋ, ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਸੋਚ ਸਮਝ ਕੇ ਪੈਸਾ ਲਾਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਇਹ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਕੰਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੈਸਾ ਇੱਦਾਂ ਦੇਣਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦਾ। ਉਦੋਂ ਤਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਰੁਜ਼ਗਾਰ ਮਿਲ ਗਿਆ, ਮੁੰਡਾ ਸਾਡਾ ਵਿਹਲਾ ਬੈਠਾ ਸੀ, ਕਿਸੇ ਦਾ 1,00,000 ਲਵਾਇਆ ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ 20,000 ਮਿਲ ਗਿਆ। ਦੇਖੋ ਦੋ ਚੀਜ਼ਾਂ ਜੀ, ਪੈਰਲਲ ਬੈਂਕਿੰਗ ਚੱਲਦੀ ਪਈ ਹੈ, 1,00,000 ਰੁਪਇਆ ਕੋਈ ਵਿਆਜ 'ਤੇ ਲੈਂਦਾ ਨਾ, ਪਹਿਲੇ ਉਹਨੂੰ 20,000 ਵਿਆਜ ਦਾ ਪਹਿਲਾਂ ਕੱਟ ਲੈਂਦੇ ਨੇ, 80,000 ਰੁਪਇਆ ਦਿੰਦੇ ਉਹਨੂੰ, ਅਤੇ ਫਿਰ ਰੋਜ਼ ਦਾ 100 ਦਿਨ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਉਹ ਕੋਈ 1,000 ਰੁਪਇਆ ਲੈਂਦੇ ਆ, ਦੇਣਾ 80,000, ਲੈਣਾ 1,00,000 ਰੁਪਇਆ, ਅਤੇ ਲੈਣਾ ਕਿੰਨੇ ਦਿਨਾਂ 'ਚ, 100 ਦਿਨਾਂ 'ਚ, ਉਹ ਤਾਂ 100% ਵਿਆਜ 'ਤੇ ਪੈਸੇ ਚੜਾਉਂਦੇ ਆ। ਕੋਈ ਦੜੇ ਸੱਟੇ ਪਾਈ, 10-10% ਵਿਆਜ 'ਤੇ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਖੂਨ ਚੂਸਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਕਈ ਬੰਦੇ ਖੁਦਕਸ਼ੀਆਂ ਕਰ ਗਏ ਆ, ਪਰ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਇਸ ਕੰਮ ਵੱਲ ਕੋਈ ਧਿਆਨ ਨਹੀਂ, ਕਿਉਂ? ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਲੀਡਰਾਂ ਦਾ ਅਤੇ ਪੁਲਿਸ ਅਫਸਰਾਂ ਦਾ ਆਸ਼ੀਰਵਾਦ ਹੁੰਦਾ। ਰਕੇਸ਼ ਜੀ, ਭਾਰਤ ਮਾਲਾ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਕਈ ਥਾਵਾਂ 'ਤੇ ਦੇਖੋ ਵਿਕਾਸ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਸੜਕਾਂ ਚੌੜੀਆਂ ਹੋ ਰਹੀਆਂ, ਜ਼ਮੀਨਾਂ ਐਕੁਆਇਰ ਕੀਤੀਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ, ਵੈਸੇ ਤਾਂ ਇਹ ਵੀ ਆਰੋਪ ਲੱਗਦੇ ਆ ਵੀ ਜਿੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਲੱਗਣਾ ਹੁੰਦਾ ਪਹਿਲੇ ਜ਼ਮੀਨਾਂ ਖਰੀਦ ਲੈਂਦੇ ਨੇ, ਆਪ ਫਿਰ ਵੇਚਦੇ ਨੇ। ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਇੱਕ ਨਵਾਂ ਹੀ ਮਾਮਲਾ ਸਾਹਮਣੇ ਆਇਆ ਵੀ ਕੋਈ ਇਹਦੇ ਪਟਵਾਰੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਇੱਕ ਨੇਪਾਲੀ ਮਹਿਲਾ ਨੂੰ ਹੀ ਅੱਗੇ ਲਾ ਕੇ ਵੀ ਉਹਦੇ ਨਾਂ 'ਤੇ ਕੋਈ ਪੈਸੇ ਪੂਸੇ ਲੈ ਲੈਣੇ, ਅਤੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਘੁਟਾਲਾ, ਕਹਿੰਦੇ 100 ਕਰੋੜ ਦਾ ਘੁਟਾਲਾ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਹੋ ਚੁੱਕਿਆ। ਭੰਡਾਰੀ ਸਾਹਿਬ, ਵੇਖੋ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਜ਼ਮੀਨ ਅਕੁਆਇਰ ਹੁੰਦੀ ਨਾ, ਵੱਡੇ ਅਫਸਰਾਂ ਨੂੰ ਤਾਂ ਜਾਂ ਲੀਡਰਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਇੱਥੇ ਜ਼ਮੀਨ ਅਕੁਆਇਰ ਹੋਣ ਵਾਲੀ ਆ ਜੀ, ਉਹ ਕੀ ਕਰਦੇ ਆ, ਅੱਗੇ ਤਾਂ ਹੁੰਦਾ ਹੀ ਆਪਣੇ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਭੈਣ ਭਰਾ ਫਾਈਨਾਂਸਰਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਉੱਥੇ ਜ਼ਮੀਨ ਪਾ ਲਓ, ਮੇਰਾ ਹਿੱਸਾ ਨਾਲ ਰੱਖ ਲਈ ਅਤੇ ਤੇਰੀ ਅਕੁਆਇਰ ਕਰ ਲਵਾਂਗਾ, ਅਤੇ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਕੰਮ ਹੁੰਦਾ ਸੀ।
पर नवी तरह का एक मसला आ गया। मोगा के भारतमाला प्रोजेक्ट के तहत अमृतसर जामनगर जो एक्सप्रैस बनना NH 754 NH 754 उसके जमीन अक्वायर हो रही थी। एक बंदे मुआवजा तो मुआवजे देने गड़बड़ी सामने आ गई। होया इदा भी एक नेपाली महिला ही सरकारी जमीन वो ना विखा के एक करोड़ से 6 लाख रुपये का मुआवजा भी ले लिया गया। नेपाल तो आ गए थे जमीन खरीद ली उन्हें। वो बैंक कैपिटल बैंक जो अकाउंट ही कैपिटल बैंक ने कहा भी अगे तो माड़ा मोटा कि 100-200-500 हज़ार का लैन देन हों इन्ने पैसे के अकाउंट च आ गए। उन्हें प्रशासन को दसिया भी दी गलत पैसे कितने आ गए जे जी। वो जांच शुरू हो गई और जांच SDM चारूंगता ने की रिपोर्ट सामने आया भी जिड़ी जमीन का इन्हें मुआवजा लिया वो तो सारी सरकारी ही। तो पहला इन्हों पता नहीं लगा सारी सरकारी जमीन के पैसे किनू दे जान डे। उन्हें अपनी रिपोर्ट जी DC कलतार सिंह देती कलवंत सिंह उतों के DC मोगा दे उन्होंने देती। हूँ उनके खिलाफ़ कार्रवाई करने की गल पर जनानी पता नहीं लगन जनानी है कितने आ। वो जनानी ही नेपाल की दिलकुश कुमारी जी। वो जो पटवारी साहब आते उ मुआवजा दवा रहे ही ना उन्होंने एक करिंदा लगा ही वो संबंध ही वो करिंदा साहब ने सारी वो ना करके तो मुआवजा उन्होंने आता। पहली जी किस्त हैगी बैंक से गई 64,80,000 की तो बाकी दूजी किस्त च पैसे चल गए। हूँ कहें भी उन्होंने लभदे जी पैसे देने जो इस तो पहला भी धर्मकोट के NH 71 जो अगो जमीन अक्वायर की तो उस भी 100 करोड़ का घोटाला आया सामने आया जी। आते भी जोड़े बंद घोटाला तोड़िया उन्होंने ही तार मिलते पे ये जिन्होंने पहले किया तो 100 करोड़ के घोटाले जो पटवारी साहब आए ही नाम जो यही फिर लाते गए उन्होंने प्रमोशन देती की कानून को भी ला तो दिते छड़न ला तो चुकन की तो गल ही छड़ दे प्रमोशन देती कानून को दी भी बड़ा वधिया काम कर रहे घोटाला किया दूजा भी करा दे ठगी मार जाके। और अभी पहले जो गल करते भ्रष्ट अधिकारियों प्रमोशन दे जाते हैं अभी तो पहले कहने फिर आते भी जो मामला सामने आ गया दबा की बड़ी कोशिश की अफसरशाही ने वे वे बंद संपर्क किया लीडर किया भी दवा दौ एक पटवारी साहब की एक बंद आडियो भी वायरल हुई है भी तेन 5 लाख दवा देना मामले में दवा दे वो आडियो की कॉन्फ्रेंसिंग जांच हो रही है। वेखो साडे मुल्क च कोई काम ले लो घोटाला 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 कोई काम घोटाले तो बिना होना ही नहीं। ये तो चलो हो गया ही भी अपने बंद सस्तियां जमीन दवा लो भोले भाले लोगों लुट लो तो चलो ले लो इतने तो यह काम नहीं अगे आया भी सरकारी जमीन का घोटाला ही अपने किसी बंदे नूं दवा दिओ मुआवजा दवा दिओ। अमरूदा के बाग बाग लग गए जिते 200 बूटा लगना ही 5-5 हज़ार बूटा लग गया उ बूटे तो बूटा ला लिया तो साढ़े अफसर सभा ने जो कर लिया तो पटवारी ने कर लिया तो कि गल अमरूद भी पटवारी साहब की मर्जी नहीं हो जमीन तो उन्होंने कीतिया ना उन्होंने उन्होंने की फिर दहशत पाती ना चीता आ गया चीता आ गया भी देखो घोटाले तो रोज सामने आते सवाल सब तो वड्डा यह है भी इन्हां चोर अफसर के खिलाफ कार्रवाई की होंगी है इन्हां भ्रष्ट अधिकारियों को कभी कोई वसूली हुई यह सब तो वड्डा सवाल है। ठीक है अखबार की सुरखी बनता एक दिन ये लोगों भी सोचना पड़ेगा भी तुहाडे कोल लीडर आउंदे बदलाव के नाते सरकार नूं चुनिया गया। ठीक है विजिलेंस डिपार्टमेंट बहुत वधिया काम कर रहा है मान सरकार की जिहड़ी मंशा बिल्कुल क्लीयर है पर इन्हां कोलों भरपाई की जाए उन्होंने उत्ते सख्त कार्रवाई करे पहले उन्होंने डिसमिस भी कर देना चाहिए। ये जिहड़े लोग घुन लगा देश नूं जां ते इन्हां नूं मुल्क नाल कोई लेना देना नहीं है इत्थों लुट्टो तो बाहर इनवैसट कर दिओ। बहुत सारे अफसर सभा ने जिन्हां ने मामला इत्थों लुट के पैसा तो बाहर शिफ्ट करता। मैंने कल राकेश जी एक NRI साहब का फोन आया वो कहते भी 2000 का नोट बंद करता सरकार ने चलो वधिया कीता कहते पर ओ लोग जिहड़े लोगों ने इत्थों लो पी के बाहर पैसा इनवैसट कर लिया उन्होंने वापस किदां लियाओगे तुसीं ये उदन गल कीती है DGP भंडारी साहब ओ की बाहर आना आ नहीं रिकवर हो गया वेखो दिलकुश कुमारी भज गई पटवारी का करिंदा भी भज गया हुण काबू करके कित्थों लैणगे 1.6 करोड़। हाँ भी देखो अभी जिन्होंने किया जो इंडिया जो तो रिकवर कर लो बाद तो ध्यान की बड़ी दूर की गल आ। अभी देखो गल तो फिर वही आ गई है भी बदलाव के नाते सरकार आई तो किस तरह ये लुट मतलब इन्होंने लक बनया भी सवेरे आके हे मालका भी अज ठगी कि मारनी है इन्हों का एको ध्यान है भी इन्होंने कोई लेना देना नहीं जनता को। बहुत सारे असं नहीं कहते भी सारे के सारे चोर या सारे के सारे भ्रष्ट ने ईमानदार अधिकारियों की भी कोई कमी नहीं है पर कुछ लोग ने जेडे पूरे दे पूरे सिस्टम नूं गंदा कर बैठे ने इहो ही लोग जिहड़े उहनां दी जिहड़े ना कमाऊ पुत कई पॉलिटिशियनां दे अखां दे तारे भी ने। वेखो जी भगवंत मान सरकार दा इक गल्लों धन्नवाद साडी इहनां ने बेनती प्रवान कीती हर वारी
अपने एपीसोड करते होंगे हाँ भी जोए शर्मा मानदार अधिकारी आ उन्होंने लाता गया ही हेल्थ के पर हुण सरकार ने कल जिहड़ियां ट्रांसफरियां वेख्या उन्होंने लोकल बॉडी का सैकटरी लाता सरकार का बहुत बहुत धन्यवाद इन्हां दे मानदार अधिकारियों लाओ डीसी बहुत इत्थे ओनेस्ट ही उन्होंने बदलता गया हो सकता अगले डीसी भी उहदा वर्गे ही होण कुमर विजय प्रताप सिंह एम एल ए मैं इंटरव्यू किया सिस्टम जेड़ा ना वह नहीं बदलिया दलाल चोर हर जगह बैठे अपने क्लास वर्क 200 मंग लेंदे आ आप खाली करके आंदे आ भी मैं भर के खड़ा बड़ुआ घर इन्हां दी सोच यह आ भी घरों खाली आना तो बड़ुआ भर के घर खड़ना तो खाली करके फिर लै आना राकेश जी ड्रग मामले दे विच देखो तीन तीजी सरकार आ गई है मतलब पहले गए बादल सरकार चली गई कैप्टन अमरिंदर सिंह चले गए चन्नी साहब चले गए हुण सरकार आ गई भगवंत मान की आम आदमी पार्टी की सरकार बिक्रम सिंह मजीठिया अकाली आगू ने एक्स कैबिनेट मिनिस्टर ने उन्होंने खिलाफ जी मामले की जाँच हो रही है उन सिट का जोड़ा मुखी वह बदलता गया पर सवाल राकेश जी ये है भी ये की सियासत हो रही है सब तो पहले बिक्रम मजीठिया का नाम उदो आया जो जगदीश भोला फड़या गया DSP जिन्होंने बर्खास्त करता गया उदों बड़िया सरकार आईया जांच हुई सिट बनी पर कुछ सामने नहीं आ पाया अकाली दल का तो यह भी कहना है कि ये सब एक सुनियोजित तरीके सानू बदनाम करने की साजिश है ये हैगा होगा कुछ नहीं वाकई उन्हों का जी गल ठीक भी लगती है जे ये कुछ हों तो अरविंद केजरीवाल जोड़े आम आदमी पार्टी के संयोजक है वह बिक्रम मजीठिया को लिखती माफ़ी ना मंगते मतलब क्या इनू भ्रमित किया जा रहा एक स्कैंडल जिमें राजजीत असी पहले भी गल की सी भी किले पुलिस दे विच कला राजजीत ते कला इंद्रजीत ये दो ही सन जिहड़े नैटवर्क चला रहे सीगे नशे का DGP साहब ने रिपोर्ट भेजी रिपोर्ट वापस आ जाती गृह मंत्रालय को हजे तक वो रिपोर्ट का बनया कि यह भी बड़ा वड्डा सवाल है भी नैक्सस किहड़ा है वह उहदे ते थोड़ा राकेश जी थोड़ा दसो देखो नैक्सस बारे जिदा राजजीत दा पुछिया ही सरकार ने पुछया दुबारा भी DGP साहब ने जी रिपोर्ट भेजी उसने सहमत नहीं मुख्यमंत्री साहब अज तक वो जवाब की आया वो अजे तक किसी पता ही नहीं जी कितने गया जवाब मतलब जवाब ठोसी हो जाता हूँ जिदा नशा तस्करी दे मजीठिया साहब के जोड़े आरोप लगे ही उस FIR भी इन्हें दर्ज करती तो पुछगिछ लई मनाता मजीठिया साहब बेल भी हो गई उन्होंने रहना पाया इलैक्शन के दिन ही उदों भी इवे लगता ही भी ये आ भी पार्टीबाजी करके लागी आ हुण उन्होंने उहदे सिट दे मुखी बदलते आ मुख IG मुखविंदर सिन्हा पटियाला रेंदे आ उन्होंने बनाता गया सिट का मुखी पहला राहुल ऐसे ही DIG वो आते भी उन्होंने को भ्रष्टाचार के केसों की बड़ी निगरानी उन्होंने को काम इन्ना टाइम नहीं उहदी जाँच नहीं कर रहे इस करके बदलिया गया तो बाकी सिट के मैंबर उहे रहिंदे आ हुण रोप इन्हां दे की रोप इन्हों के लगते ही सरकार वालों भी सतप्रीत सत्ता कनेडा का रहने वाला कोई ड्रग तस्कर आ वह आते भी उन्होंने अपनी कोठी चिठाते ही गनमैन तो गड्डी भी प्रोवाइड करते ही आरोप है इन्हें नशा बेचन का आरोप नहीं जी जी आरोप है इन्हों के उत्ते जोड़ा है तो 2022 एक रिपोर्ट के आधार से मोहाली इन्हें FIR दर्ज होती आ 5 महीने जिदा तीन दसिया अंदर भी रेंदे तो छुट भी जाते मतलब जो मसला तो हूँ सिट सुट का मसला तो कोई वह रह नहीं जाता हूँ जोड़े अकाली बुलाे आ एडवोकेट हर्षदीप कलेर वो आते भी सरकार हर पास हो गई फेल तो लोगों का ध्यान भटकाने लिए इदा के मुद्दे चुकती है वो आते भी हम ड्रग दियाँ रिपोर्टा भी खुल गई कोर्ट जड़िया 3 रिपोर्टा पी मजीठी के खिलाफ़ की निकलिया मजीठी ने कोर्ट च भी गया काम तो वो की आया सामने उस भी कोई जाँच नहीं सामने उदों भी इलैक्शन दिन ही आते उदो भी 2 DGA 3 DGP बदलते 2 AG बदलते वह आते भी सरकार का जोड़ा भी अफसर सरकार की मंशा के मुताबक काम नहीं करता जो सरकार एक बना स्टोरी लिखती वो मुताबक नहीं चलता तो उन्होंने भी बदल देंगे चौके आते भी सब राजनीतिक द्वेष है राकेश जी इस सब तो उन्होंने वैसे जो कारण दिता उन्होंने मान साहब ने कारण दिता भी राहुल इसको इस करके बदलिया गया भी इन्होंने को विजिलेंस का भी होर काम आ तो मुखविंदर सिन्हा इस करके लाया गया भी वो ये बिल्कुल फोकस करेंगे पर सवाल यह है कि जिमें DGP साहब ने हजे तक रिपोर्ट वो नहीं दी भी कि राजजीत सिंह ही कला सीगा
जिहड़ा इंद्रजीत सिंह नूं दे नाल रल के चला रहा सी। सवाल कई ने जिहदा जवाब लोग चाहते ने, पंजाब नूं नशे ने बर्बाद करता केस जी, कौन नहीं जानदा नौजवान साढ़े जिहड़ी आ युवा पीढ़ी लड़कियां नौजवान लड़कियां सब नशे च डुब गए आ जी। अजे होर वीडियो वायरल हो रही है, गुरु घर दे बाथरूम दे अंदर बह के एक नौजवान नशे का सेवन कर रहा है, भी कितों तक एक हालात चले गए ने। नशे का तो यह माड़ा हालात भी स्मैक हलोइन दी ही छिड़ा गए तो गोलियां तो लाते आ। कल मैनू एक रीहैबिलिटेशन सेंटर आया फोन आया, आंदे भी तुहानू मैं डाकूमेंट दसूँ आ, सरकार किदां मजबूर कर रही है भी गोलियां वेचो जी, भी गोलियां विकन साडियां ज़्यादा तो ज़्यादा नशे तो लगन। आते जो रीहैबिलिटेशन सेंटर के अगे होंगी ही कंडीशन ये होंगी ही भी सकैट्रिक डॉक्टर ने विजिट सिर्फ करनी होंगी, सकोलॉजिस्ट ने करना था कि उत्थे काउंसलिंग करनी है जी, दवाई कोई देनी नहीं तो प्रचार करना बंदिया सुधारना वा जी, रीहैबिलिटेट करना जिहड़े उन्हां जो ठीक होइंदे उन्हां नूं भी आंदे ही कोई नौकरी दे देने हां विच भी तुसीं नवे नशे वालियां नूं सुधारो, अपना तजर्बा दसो उन्हां नूं। हुण इन्हां कहता भी एक पक्का सकैट्रिस्ट रखो जी, वह आंदे भी सकैट्रिस्ट तो सरकारी हस्पतालां 'च नहीं लभण दे डॉक्टर, जे अहीं रखांगे तो 3 लाख का सकैट्रिस्ट कितें लभूगा ना पक्का रहण वास्ते, तो अहीं दवाई तो किसे देनी नहीं, सकैट्रिस्ट करूगी 8 घंटे बह के। सवाल यह है फिर अहीं दवाई वेचांगे ना, आंदे भी सानूं सरकार मजबूर करदी है भी गोलियां वेचो नहीं। नलके जी ये भी बड़ा वड्डा सवाल है भी हीरोइन छुड़ा के तुसी उन्हों दूसरी ड्रग ते ला दिता, वो कोई सोल्यूशन थोड़ी है, सोल्यूशन का पक्का होना चाहिए। जिहड़ा देखो नशा करता है बुपरी नॉरफिन की दवाई देंदे आ, 500 करोड़ रुपए की बुपरी नॉरफिन गई कितने हजे तक कोई सामने नहीं आ रहा। कहते ना भी लोगों जबरी दी नशे तो ला रहे जे, रीहैबिलिटेट नहीं होंगे ती कंडीशन चुप चुपी तो बदल दी कांग्रेस सरकार ने जाने जाते आते भी अगले 3 मंत्रियों भी मिल गए सारे कहते करांगे करता कोई नहीं कुछ। साड़ी मान साहब नूं भी बेनती है तो जिहड़े हैल्थ मिनिस्टर बलबीर सिंह है उन्होंने भी बेनती है भी ये उत्ते गौर करो भी हीरोइन छड़ाई तो बुपरी नॉरफिन लाती, ये कितों का न्याय है, इन्हों का कोई हीरोइन छड़ जाती है बुपरी नॉरफिन नहीं छड़ती, इन्हों का कोई पक्का सोल्यूशन कढ़ो। बुपरी नॉरफिन के पिछे भी एक बड़ा वड्डा स्कैंडल है, असीं उहदे ते भी किसे दिन चर्चा करांगे। रकेश जी जीरा मेलब्रोस फैक्टरी का बड़ा रौला पिया, देखो हाई कोर्ट तक गया, सरकार नूं 20 करोड़ रुपया जुर्माना भी भरना पै गया सी, किसान मीह च ठंड च गर्मी च बैठे रहे, आखिर बंद करन दा फैसला दबाव हेठ लैना पै गया। तो इन उन्हां दा इह कहना सी मालकां दा भी साडी भी गल सुनो भी साडे दे कोल सारियां चीज़ां हैगी हैं, साडे सारियां बिल्कुल झूठ बोलते हैं, साडा पानी कोई जहरीला नहीं है, साडा पानी बिल्कुल ठीक है, पर लोगों का कहना सी भी जितों अं नलका गेड़ते हैं कितों पीले रंग का पानी आता कितों काले रंग का पानी आता, पशु साढ़े मर रहे बीमार हो रहे, लोग असी इतने मर रहे हैं, बीमारियां साढ़े बच्चों लग गई हैं, कहते आ के रह के देखो हूँ जी। एक सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड ने जी एक रिपोर्ट दी है, वो रिपोर्ट का तो पासा ही पढ़ता। देखो पंजाब पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड ने तो कहता है पानी सही आ, उन्होंने रिपोर्टा शेयर पेश करती ने भी इन्हों का पानी बहुत सही है जी, एवं पिंड वाले तो रौला पाते हैं, पिंड वाले सचे कल्पते ही भी पानी गंदा हो गया, पानी काला हो गया, पानी च वो चीज़ा बड़िया आ गया, लोगों को कैंसर हो गया, हाँ लोग मरन डे जे। हुण सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड ने सैंपल ले ही तो उन्होंने जो सैंपल ले वेख पाए गए भी वो तो पीने योग ही नहीं है जी, उन्होंने जो बोरवैलों तो ले सैंपल 12 जोड़े बोरवैल बार बार ही उन्होंने ले रहे, उन्होंने आते भी बहुत माड़ी स्मैल आ रही, गंदी स्मैल आ रही, तो 5 बोरमैला के जोड़े नमूनिया काला पानी आ रहा है जिहड़ा पीने योग ही नहीं है। 19 मई को इन्होंने रीजनल जिहड़ा डायरेक्टरेट हैगा CPCB का सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड का नैशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल अपनी रिपोर्ट पेश करती, उन्होंने कहा जी पानी के जोड़ा कुल गुलित ठोस TDS जोड़ा हों, बोरान सल्फेट आते जिनी मात्रा च होना चाहिए उतना कई गुणा दिक है, कई गुणा आते जी उस गल भी आते भी कई गुणा वध है पीने योग नहीं है। तो आते जो फैक्ट्री के अंदर 2 बोरवैल का पानी लिया गया नमूने वो आरसैनिक निकलिया, क्रोमियम निकलिया, लोहा निकलिया, मैगनीज निकलिया, निकल निकलिया, सीसा निकलिया, जो लैड दी कह रहे जे, तो आंदा होर भी कई धातुआं मिलिया जिद नाल कैंसर होने का खतरा भी पीने योग नहीं है। फैक्ट्री वाले कहते नहीं जी नहीं तो एवं गलत रोप लाई जा रहे, CPCB ने सिफारिश की है भी मामले की नए सिरे जाँच नवी जाँच कराई जाए। उन्होंने पंजाब पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड ने भी कहा भी इन्हों शिकायतों वाल ध्यान दौ, इन्हें हो जो भूमि का थलड़ा जल सारा ही दूषित हो जाए, एनवायरमेंटल दूषित करने लिए आते हैं भी फैक्ट्री से जुर्माना लाओ,
सेंटर पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड ने पंजाब पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड को कहा भी जिहड़ा वातावरण दूषित करन दी है फैक्ट्री ये तो जुर्माना लाओ। राकेश जी ये तो पक्की गल है भी पंजाब पोल्यूशन कंट्रोल दे बोर्ड दे विच भी जिहड़ियां कालियां भेड़ां बैठियां ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਨਾ ਬੁੱਢਾ ਸਾਹਿਬ ਤਾਂ ਹੋ ਗਿਆ ਵੇਖੋ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉੱਥੇ ਕਿੰਨੀਆਂ ਫੈਕਟਰੀਆਂ ਹੋਣੀਆਂ ਵੀ ਸਾਰਾ ਪਾਣੀ ਉੱਥੇ ਪਾਈ ਜਾਂਦੀਆਂ ਕਿੱਦਾਂ ਲੁਧਿਆਣੇ 'ਚ ਗੈਸ ਲੀਕ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿੱਦਾਂ ਸਭ ਕੁਛ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਹਿਣਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਨਿਆਣੇ ਬਾਹਰ ਸੈੱਟ ਕੀਤੇ ਨੇ ਮਰ ਜਾਣ ਲੋਕ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀ ਲੈਣਾ ਦੇਣਾ ਮਾਨ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਇਹ ਵੀ ਬੇਨਤੀ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਸਾਰੇ ਅਧਿਕਾਰੀਆਂ ਦੀ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਅਧਿਕਾਰੀਆਂ ਦੀ ਤੁਸੀਂ ਜਾਂਚ ਕਰਾ ਰਹੇ ਹੋ ਵੀ ਪ੍ਰਾਪਰਟੀ ਵੱਧ ਬਣਾਈ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਵੀ ਜਾਂਚ ਕਰਾਓ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਤੇ 100 ਕਰੋੜ ਦੀ ਪ੍ਰਾਪਰਟੀ ਐਸੇ ਆਰੋਪ ਲੱਗਦੇ ਨੇ ਹੁਣ ਸੱਚਾਈ ਇਹ ਹੈ ਕੰਮ ਹੀ ਬੜੇ ਵੱਡੇ ਬੰਦਿਆਂ ਨਾਲ ਨਾ ਵੱਡੀਆਂ ਵੱਡੀਆਂ ਫੈਕਟਰੀਆਂ ਨਾਲ ਵੱਡੀ ਮੋਡ ਲੈਣੀ ਆ छोटा मोटा कम ही नहीं इन्हों का आम जनता का कम नहीं ना इस करके रोला नहीं पीता इन्हों का जिदा फूड सप्लाई वाले का नहीं आम रोला पीता उदा इन्हों का नहीं पीता अभी अंदर ही बोर च पानी पाई जाते भी की यार शर्म भी कहते भी शब्द छोटा रखे जी छोटी जी टिप्पणी समय की घाट है ब्रिज भूषण शरण सिंह कहते रैसलिंग फैडरेशन ऑफ इंडिया के प्रधान 6 बार के MP साहब पिछले 28-29 दिनों तो भलवान जंतर मंत्र के धरने पर बैठे कोई सुनाई नहीं पासको एक्ट का मामला दर्ज है बंदा गिरफ्तार नहीं होया ते साडे किसे वड्डे लीडर का कोई बयान नहीं हरियाणा के खाप पंचायतों ने समर्थन दिता है उत्थे महिलावां जा रही हैं ते अज ओह कहिंदे भी मैं तैयार हाँ नॉर्को टेस्ट कराउण नूं पर उन्हां ने शर्त रख ली है। देखो ब्रिज भूषण जी कहिंदे आ शरण सिंह साहब महापुरश उह आंदे भी मैं नॉर्को टेस्ट कराउण नूं तैयार हाँ पहलां जिहड़े भलवान बैठे विनेश फगाड़ ते बिजंग पूनी दा कराओ नहीं बंदा पुछे उह आंदे भी इह कराउणगे ते मैं कराउ रोक ते तुहाडे ते लगे यौन शोषण दे उन्हां ते थोड़ा लगे उन्हां ते लाए आ कर्नाटक वाला हल ना हो जाए एक ब्रिज भूषण बचाते बचाते कि सरकार ना गवा लियो लोगों की आवाज सुनो कोई जनानी इन्नी छेती कल्प के कोई लड़की बहिंदी नहीं अपना जलूस नहीं कढ़ाती जे कुछ ना कुछ होया चंगारी हैगी आ ते अग लगी आ धुआं उठा देखो राकेश जी गल तो यह फिर है कि भी एक कि पावरफुल बंदा भी ठीक है भी तेरे को 300 तो वध सी ना BJP को ते किसे नू इनू ढा के ला दियो फिर ला देना दोबारा जो जांच हुंदी है पास हाँ ये ठीक निकल आ रोप गलत पाए जांदे ते ला दियो दोबारा ला दियो पास को एक कड़ा बुजुर्ग हो गया ते किसे ते चोरी दा मामला दर्ज होए ना उहदे कहिंदे रिश्तेदार भी भाली लैंदे ने ते उह साहब ते पासको एक्ट दा मामला दर्ज जे उह तों पहलां भी कई FIR जे सुप्रीम कोर्ट दे देशां ते मामला दर्ज होया जे मेरा भारत महान इजाजत लिए हालांकि साडा प्रोग्राम चंगा लगे लाइक कमेंट ते शेयर जरूर करो धन्यवाद सत श्री अकाल नमस्कार।